Subscribe my channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद खराफियत से होंगे। वीवर्स, आज की इस वीडियो में हम डकार आना इस मौजू को कवर करेंगे। ये भी एक मर्ज़ समझा जाता है, तो इसकी क्या अलामात क्या है, कफ़ियत क्या है, असबाब क्या है, इलाज क्या है, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। मैंने नोट किया हुआ है, आप भी नोट कर सकते हैं ताकि आपको आने वाले वक्त में आपको ज़्यादा आसानी रहे किसी का भी इलाज करने अगर आपके पास नोट पड़े होते हैं तो। डकार दरअसल मैदे या खुराक की नाली से खुद ब खुद या जानबूझकर गैस का अखराज है। ये आमतौर पर खाने के बाद होता है जब मैदा ग़ज़ा से भर जाता है और खुराक की नाली का निचला स्फंक्टर ढीला हो जाता है। डकार का आना एक नॉर्मल अमल होता है। डकार के दौरान निकलने वाली गैस वो होती है जो हम हर वक्त निगलते रहते हैं, लेकिन अगर गैस ज़्यादा निगली जाए तो पेट फूल जाता है और बहुत दर्द भी होता है। यह आमतौर पर इस वक्त होता है जब बहुत ज़्यादा खाना खा लिया जाए या गैस पैदा करने वाली चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाए, फिर इन्हीं लोगों को डकार भी ज़्यादा आते हैं। अलबत्ता बाज़ औक़ात ऐसे अमराज जिन्हें असरुल बल की अलामात तकलीफ़ होती है, उन्हें भी ये आर्ज़ा होता है और पेट दर्द, मतली, उबकाई और कै भी होती है। सीने में जलन भी होती है। बाज़ को नाक बंद रहने की वजह से मुंह से सांस लेते वक्त भी डकार आते हैं। मज़कूरा अलामात के सिवा कसरत से डकार आते रहें और मैदा और अमा में गैस की कसरत की शिकायत रहे तो वो डिप्रेशन की अहम अलामत है। इसके साथ साथ बेचैनी ज़्यादा होती है, मरीज़ को किसी लम्हे कोई सुकून नहीं होता। वीवर्स, ये थी कफ़ियत और अलामात। अब आते हैं असबाब की तरफ। ज़रूरत से ज़्यादा खाना, टेंशन लेना, असरुल बल का मर्ज़ होना, नज़ला बंद होना, डिप्रेशन वगैरह, ये इनके असबाब समझे जाते हैं। आज की तरफ आते हैं। ये मर्ज़ उज़लाती असबी तहरीक का मर्ज़ है। इसका इलाज आपने उज़लाती गुद्दी और गुद्दी उज़लाती तहरीक से करें, जिसके लिए आपने मकवी मैदा और त्रियाके मैदा देना है। मकवी मैदा आपने 1000 mg दे दें, कैप्सूल भर लें या सफ़ूफ़ की शक्ल में दें। त्रियाके मैदा भी आपने 1000 mg कैप्सूल भर लें या सफ़ूफ़ की शक्ल में दे लें। आपने इसका जो शानदार यानी कि कावा देना है, अजवाइन, पुदीने का और कचूर मिला के, शहद भी आपने इसमें मिक्स कर लेना है। इसके अलावा अगर आप जवारिश कमूनी भी देना चाहते हैं तो वो भी इस मर्ज़ के लिए काफ़ी मुफीद है। तो व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दुआ में याद रखिए। जज़ाकल्लाह खैर। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.